यार बरसात में हर जगह सिर्फ कीचड़ ही कीचड़ होता है। अरे बाप रे, ये क्या है यार? ऐसे सुनसान जगह पे किसने ऐसी भयानक मूर्ति बनाकर चला गया है? मुझे जल्दी से इस भयानक मूर्ति को तोड़ के एक अच्छा मूर्ति बनाना होगा, वरना मेरी बहन डर जाएगा, क्योंकि इसी रास्ते से मेरी बहन स्कूल से आते जाते रहते हैं। यार जहाँ तक मुझे लगता है ये रामू का ही काम होगा, क्योंकि उस बदमाश को ऐसी भयानक मूर्ति बनाने का बहुत ही शौक है। चलो यार मुझे जल्दी जल्दी करना होगा, वरना गाँव के लोग आ जाएंगे तो मेरी हड्डी पसली तोड़ देंगे और मुझे ही जमींदार ठहराएंगे। और दोस्तों, जब तक मैं इस मूर्ति को बनाता हूँ, आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, बस एक बटन ही तो दबाना है। अरे वाह यार, मैंने तो बहुत ही अच्छा बाइक बना दिया। अब इसमें कलर करना बाकी है, चलो इसमें कलर भी कर देता हूँ।